हाय स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग. सो वेलकम टू द 8th लेक्चर ऑफ द चैप्टर. एंड द डे वी हैव द टॉपिक इज आर्गुमेंट्स फॉर डेमोक्रेसी. ओके, द प्रीवियस टॉपिक विच वी हैव डिस्कस वॉज आर्गुमेंट्स अगेंस्ट डेमोक्रेसी एंड वी आर ऑन पेज नंबर 32. ओके, सो फॉर टुडेज टॉपिक आर्ग्यूमेंट्स फॉर डेमोक्रेसी डिस्कशन इज गिवन एंड यू कैन सी इट हेयर ऑन पेज नंबर 32. नॉट ऑन पेज नंबर 32 बट 33. अगेन इन कंक्लूजन सम लाइन्स आर गिवन इन ब्लैक लाइन्स यू कैन सी ऑन पेज नंबर 33. सो दीज आर द पॉइंट्स विच यू हैव टू remember which we you have to understand. Okay, so these are the points which are for the arguments, which you can say these are the arguments for democracy. Okay, so related to that discussion is given, so I'm going to read that off, and please I ask you open your book and I understand them all what is given. Okay, so come to the point and see what is given. Let's see arguments for democracy. A story is given here from China. So what is that? Read it. China's famine of 1958 to 61 was the worst recorded famine in the world history. Nearly 3 crore people died in this famine. During those days, India's economic condition was not much better than China, yet India did not have a famine of the kind China had. Economists think that this was the result of different government policies in the two countries. The existence of democracy in China made the Indian government respond to food scarcity in a way that the Chinese government did not. They point out that no large-scale famine has ever taken place in an independent and democratic country. If China too had multi-party elections, an opposition party and a press free to criticize the government, then so many people may not have died in the famine. Okay, so note on these lines. Important. These are important. So this example brings out one of the reasons why democracy is considered the best form of government, because democracy is better than any other form of government in responding to the needs of the people. Okay, note down these lines as well. And a non-democratic government may and can respond to the people's need, but it all depends on the wishes of the people who rule. So if the ruler don't want to, they don't have to act according to the wishes of the people. A democracy requires that the rulers have to attend to the needs of the people. So aap dekh sakte hain what is given here. A democratic government is better government because it is more accountable form of government. So this is the point which you have to remember. Okay, so now I'm going to explain all in Hindi what is given. To kya keh raha hai ki China ke andar ek भुखमरी, एक अकाल देखने को मिलता है 1958 टू 1961, और जो कि आज का अभी तक मतलब वर्ल्ड हिस्ट्री में एक वर्स्ट, बहुत ही भयानक अकाल ये पड़ा, और उसमें लगभग 3 करोड़ लोग जो हैं इस अकाल का शिकार बने, मतलब लोग मारे गए चाइना के अंदर. ठीक है जी. तो अब ये वो वक्त था जब दोनों ही इसी वक्त को जब इंडिया के साथ कंपैरिजन किया गया, तो इंडिया की कंडीशन भी इतनी बेहतर नहीं थी, क्योंकि आज़ादी हमें भी मिली थी, चाइना को भी मिली थी उसी उसी ईयर में, एक दो वर्ष आगे पीछे का अंतराल था. लेकिन इंडिया को ये सब कुछ फेस नहीं करना पड़ा, और चाइना को के अंदर जो है ये फेमिन हुआ, और बहुत सारे लोग जो है वो काल का ग्रास बने. तो इसके पीछे जो भी इकोनॉमिस्ट ने
जो स्टडी किया वो ये पाया कि इंडिया के अंदर ऐसा नहीं हो पाया, क्योंकि उसके पीछे वजह थी यहाँ कर लोकतांत्रिक व्यवस्था, लोकतांत्रिक सरकार होना, मल्टी पार्टी सिस्टम, बहुत सारी पार्टियां, ऑपोजिशन का होना। अब जैसे कि मैंने आपको बताया था पहले भी कि चाइना के अंदर एक ही सरकार काम करती है, कम्युनिस्ट गवर्नमेंट जिसे हम जानते हैं, तो वहां पर कोई ऑपोजिशन करने वाला नहीं था, विरोध करने वाला नहीं था, मीडिया क्रिटिसाइज करने के लिए फ्री नहीं था। तो ये सारी बातें देखने को मिलती हैं कि उस उसमें जो चाइनीज रूलर रहे वो जो है वो अपने ढंग से जो है वो पॉलिसी फ्रेम करते रहे, और उसका जो है वो सही ढंग से लोगों के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई, और लोगों को जो है वो फैसिलिटी नहीं मिल पाई, और बहुत सारे लोग जो है वो उस अकाल का, उस फेमिन का जो है वो शिकार होते हैं। लेकिन इंडिया के अंदर ऐसी स्थितियां नहीं पनपी, क्योंकि इंडिया के अंदर जो है वो डेमोक्रेसी है, क्योंकि डेमोक्रेसी इसीलिए ये फीचर जो आपको आया है, ये पॉइंट आपको याद करना है कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट क्या बता रहा है कि एक बेटर गवर्नमेंट होती है, क्योंकि इस गवर्नमेंट के अंदर क्या है, बिकॉज इट इज मोर अकाउंटेबल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, जवाबदेही है। लोग आपसे क्वेश्चन करेंगे कि भैया क्यों नहीं हो रहा है, हमारे को फैसिलिटी क्यों नहीं मिल रही है, ऑपोजिशन आपके विरुद्ध खड़ा हो जाएगा, मीडिया जो है वो आपके ऊपर क्वेश्चन रेज करना शुरू कर देगा। जब ये बातें होंगी तो कहीं ना कहीं जो रूलर्स होते हैं उनको सतर्कता आती है, वो फिर देखते हैं कि कहाँ गलती हो रही है, अदरवाइज जो है वो जैसा कि चाइना के अंदर देखने को मिला ऐसा जो है वो हो जाता है। ठीक है जी, तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट बेटर गवर्नमेंट होती है, क्योंकि इसके अंदर जवाबदेही जो है वो गवर्नमेंट की निश्चित होती है। ठीक है, तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। इसी तरह से डिस्कशन को आगे लेता हुआ दूसरा पॉइंट आप नीचे देखते हैं, थोड़े समय पढ़ देता हूँ इसको। सो कहता, देयर इज अनदर रीजन व्हाई डेमोक्रेसी शुड लीड टू बेटर डिसीजन दैट एनी नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट। ओके, कहता, डेमोक्रेसी इज बेस्ड ऑन कंसल्टेशन एंड डिस्कशन। ए डेमोक्रेटिक डिसीजन ऑलवेज इन्वॉल्व्स मैनी पर्सन्स, डिस्कशंस एंड मीटिंग्स। नोट कर लो ये सारी लाइन, डेमोक्रेसी इज बेस्ड ऑन कंसल्टेशन एंड डिस्कशंस, और उस कंसल्टेशन डिसीजन में बहुत सारे पर्सन्स, डिस्कशंस, मीटिंग जो है इन्वॉल्व होती हैं। व्हेन ए नंबर ऑफ पीपल पुट देयर हेड्स टुगेदर दे आर एबल टू पॉइंट आउट पॉसिबल मिस्टेक्स इन एनी डिसीजंस। दिस टेक टाइम, व्हाट टाइम ओवर इंपॉर्टेंट डिसीजन, दिस रिड्यूसेस द चांस ऑफ रैश और इररिस्पॉन्सिबल डिसीजन। वक्त तो लगता है, लेकिन ये बात है कि कहीं ना कहीं एक जो एक इररिस्पॉन्सिबल डिसीजन होने के चांस होते हैं वो उसकी कमी हो जाती है। तो इसीलिए हम देखते हैं कि डेमोक्रेसी जो है, क्या पॉइंट है, इंप्रूव द क्वालिटी ऑफ डिसीजन मेकिंग, बिकॉज यहाँ पर बहुत सारे पर्सन को कंसल्ट करके जो है वो डिसीजंस लिए जाते हैं। सो दिस इज द सेकंड पॉइंट विच यू हैव टू रिमेंबर। नाउ कम टू द थर्ड पॉइंट, थर्ड आर्गुमेंट इज डेमोक्रेसी प्रोवाइड्स ए मेथड टू डील विद द डिफरेंस एंड कॉन्फ्लिक्ट्स। जो भी डिफरेंस हैं, कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, इन को जो है इनको डील करती है, इनको मतलब को सुलझाने का काम करती है, हमारे जितने भी कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं, डिफरेंसेस होते हैं। सो एक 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 मेथड्स प्रोवाइड करती है डेमोक्रेसी। ठीक है जी, कहता है, इन एनी सोसाइटी पीपल आर बाउंड टू हैव डिफरेंसेस और ओपिनियंस एंड इंटरेस्ट। सो दीज डिफरेंसेस आर पर्टिकुलरली शार्प इन अ कंट्री लाइक अवर्स विच हैज एन अमेजिंग सोशल डाइवर्सिटी। पीपल बिलोंग टू डिफरेंट रीजन, स्पीक डिफरेंट लैंग्वेजेस, प्रैक्टिस डिफरेंट रीजन्स एंड हैव डिफरेंट कास्ट। दे टुक एट द वर्ल्ड वेरी डिफरेंटली एंड हैव डिफरेंट प्रेफरेंसेस। द प्रेफरेंसेस ऑफ वन ग्रुप कैन क्लैश विद दोज ऑफ अनदर ग्रुप। हाउ डू वी रिजॉल्व सच टू कॉन्फ्लिक्ट? क्वेश्चन है, द कॉन्फ्लिक्ट कैन बी सॉल्व बाय ब्रूटल पावर। विच एवर ग्रुप इज मोर पावरफुल विल डिक्टेट इट्स टर्म्स एंड अदर विल हैव टू एक्सेप्ट दैट, बट दैट वुड लीड टू द रिजेंटमेंट एंड अनहैप्पीनेस। ठीक है, असंतुष्ट जिसको हम कहते हैं,
unhappiness. So different groups may not be able to live together for long in such a way. Democracy provides the only peaceful solutions to this problem. So in democracy, no one is permanent winner, no one is permanent loser, no down the line. And different groups can live with one another peacefully. In a diverse country like India, democracy keeps our country together. So the three arguments were about the effects of democracy on the quality of government and social life. तो यहाँ तक जो है थोड़ा सा मैं आपको समझा दूँ क्या कह रहा कि जितनी भी डाइवर्सिटी है उसको एकोमोडेट कर रही है, हमारे जितने भी डिफरेंसेस हैं, डाइवर्सिटी है, कल्चर डाइवर्सिटी है, रिलीजन डाइवर्सिटी है, रीजन डाइवर्सिटी है, हर प्रकार से हम एक दूसरे से भिन्न हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो डेमोक्रेसी जो है वो मतलब ऐसा नहीं है कि इसके अंदर जैसे कोई रूलर है तो परमानेंट ही बन गया. चांसेस हैं कि अगर आप अच्छा सा काम नहीं करते हैं तो आप अगले इलेक्शंस में दूसरे को जो है वो चुन सकते हैं, उसको हटा सकते हैं. तो कहीं ना कहीं आपके जो भी डिफरेंसेस बनते हैं उनको अकोमोडेट करने का जो है वो आपको जो है वो क्या मिल जाता है, आपके पास कहीं ना कहीं एक सल्यूशन है. इलेक्शंस की वजह से आप जो है वो रूलर्स को, जो भी प्रेजेंट रूलर्स हैं उनको चेंज कर सकते हैं, अपने डिफरेंसेस को डिस्कशंस के द्वारा सुलझा सकते हैं. तो ये डेमोक्रेसी के अंदर ही होता है, दूसरी व्यवस्थाओं के अंदर ऐसा नहीं होता है. ठीक है जी. सो इसी तरह से अगला अगला पैराग्राफ देखेंगे आप, जो चौथा पॉइंट है. कहता दीज थ्री आर्ग्यूमेंट्स वर अबाउट द इफेक्ट्स ऑफ डेमोक्रेसी ऑन द क्वालिटी ऑफ गवर्नमेंट एंड सोशल लाइफ, बट द स्ट्रॉन्गेस्ट आर्ग्यूमेंट फॉर डेमोक्रेसी इज नॉट अबाउट व्हाट डेमोक्रेसी डज टू द गवर्नमेंट, इट इज अबाउट व्हाट डेमोक्रेसी डज टू द सिटीजन. सो इवन इफ डेमोक्रेसी डज नॉट ब्रिंग अबाउट बेटर डिसीजंस अकाउंटेबल गवर्नमेंट, इट इज स्टिल बेटर देन अदर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, एंड डेमोक्रेसी एनहांसेस द डिग्निटी ऑफ सिटीजन. नोट डाउन दिस पॉइंट. ओके, ये याद करने हैं, ये ब्लैक में जितने भी पॉइंट्स हैं ये ही आपके पॉइंट्स हैं, आर्ग्यूमेंट्स फॉर डेमोक्रेसी. ओके, बाकी तो रेस्ट डिस्कशन है. सो मतलब डेमोक्रेसी जो है वो इन्हांस करती है डिग्निटी ऑफ द सिटीजन्स, मतलब जो सिटीजन्स के राइट की बात की जाती है, सिटीजन के लिए काम किया जाता है, वो वैल्यू, डिग्निटी मतलब वैल्यू, सिटीजन्स की वैल्यू को कैसे बढ़ाया जाए उसके लिए जो है वो डेमोक्रेसी के अंदर जो है वो काम होता है. तो ये एक पॉजिटिव है, डेमोक्रेसी के अंदर हम ये देखते हैं. दूसरे इसमें जो है वो डिसीजन ले लिए जाते हैं, मोनार्की है, डिक्टेटरशिप है, ऐसी सिटीजन्स को की वैल्यू के ऊपर फोकस नहीं किया जाता है, अपनी पॉलिसी के ऊपर जो है डिक्टेटरशिप जो है, डिक्टेटर जो है वो काम करता है, इस प्रकार की व्यवस्थाएं देखने को मिलती है. लेकिन एक डेमोक्रेसी के अंदर ही जो है एक जो सिटीजन्स की डिग्निटी है उसके वो एनहांस होती है, बढ़ती है. सो एज वी डिस्कस्ड ओवर, डेमोक्रेसी इज बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ पोलिटिकल इक्वलिटी और रिकोगनाइजिंग दैट द On recognizing that the poorest and the least educated has the same status as the rich and the educated people. People are not subjects to not the lines of a ruler. They are the rulers themselves, and even when they make mistakes, they are responsible for their conducts. ठीक है जी. और फिर हमारे पास एक नया फीचर आता है. सो क्या है, डेमोक्रेसी इज बेटर देन अदर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बिकॉज, क्यों, बिकॉज इट अलाउज अस टू करेक्ट इट्स ऑन मिस्टेक्स. ठीक है जी. तो यहां पर कोई भी अमीर गरीब नहीं, सभी कानून की दृष्टि में सभी बराबर हैं, और कहीं ना कहीं अगर कोई मिस्टेक्स होती भी है तो उसको सुधारने का भी मौका जो है वो डेमोक्रेसी जो है वो प्रदान करती है. सो एज वी सॉ अबव, तो ये बेटा पांचों पॉइंट आपको लर्न करने हैं, अंडरस्टैंड करने हैं अच्छे से. डिस्कशन भी मैंने आपको मतलब रीड कर दिया, तो आप इनको ढंग से कीजिएगा. सो थोड़ा सा आगे पढ़ देता हूं. एज वी सॉ अबव, देयर इज नो गारंटी दैट मिस्टेक्स कैन नॉट बी मेड इन डेमोक्रेसी, नो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कैन गारंटी दैट. So the advantage in a democracy is that such mistake cannot be hidden for long, and there is a space for public discussion
on these mistakes, and there is a room for correction. So either the rulers have to change their decisions or the rulers can be changed. This cannot happen in non-democratic government. ठीक है जी, तो वहां पर तो ऐसा संभव ही नहीं है. डेमोक्रेसी के अंदर एटलीस्ट इतना तो है कि आप अपने रूलर्स को चेंज कर सकते हैं, मिस्टेक्स बड़े लंबे तक नहीं छिप सकते हैं, और उनको अगर कोई मिस्टेक भी है तो उनको जो है वो सॉल्व करने का एक एक समय भी मिलता है, जबकि दूसरे व्यवस्थाओं में ऐसा देखने को नहीं मिलता है. सो दीज आर द फाइव फीचर्स हैं जो हमने आज डिस्कस किए, आर्गुमेंट्स फॉर डेमोक्रेसी. तो ये पांचों पॉइंट्स जो भी ब्लैक लाइनों में यहाँ पर दिए गए हैं, ये आपको अच्छे से याद हो जाने चाहिए. मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, क्या क्या है ये, व्हाट विच आर दिस. ए डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट इज ए बेटर गवर्नमेंट बिकॉज इट इज मोर अकाउंटेबल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. सेकेंड, डेमोक्रेसी इंप्रूव्स द क्वालिटी ऑफ डिसीजन मेकिंग. थर्ड, डेमोक्रेसी प्रोवाइड्स ए मेथड टू डील विद डिफरेंसेस एंड कॉन्फ्लिक्ट्स. फोर्थ, डेमोक्रेसी एनहांसेस द डिग्निटी ऑफ सिटीजंस. एंड फिफ्थ इज, डेमोक्रेसी इज बेटर देन अदर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बिकॉज इट अलाउज अस टू करेक्ट इट्स ऑन मिस्टेक्स. ठीक है जी, सो फॉर द डे इट इज एनफ. और आपको ये अच्छे से लर्न करना है, अंडरस्टैंड करना है. सो अब इसी के साथ आज के लिए इतना ही, कल मिलेंगे. टिल देन स्टे हेल्दी, स्टे फिट. थैंक यू वेरी मच. थैंक्स.